नमस्कार दोस्तों। देखिए ये जो है कि दोस्तों ये आसूस का लैपटॉप है और इसको जो है कि देखिए आप लोग देख सकते हैं, इसको जो है कि प्लग इन करते हैं ऐसी एडाप्टर, और जो है कि इसको हम लोग ऑन करते हैं। इसमें आप लोग देख सकते हैं कीबोर्ड पे जो है कि पावर स्विच है और इसको ऑन करते हैं, बट यहाँ पे ऑन नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस टाइप का अगर आपका भी लैपटॉप में प्रॉब्लम हो रहा है और नहीं ऑन हो रहा है तो क्या करना होगा, बने रहिए मेरे चैनल पे। और मेरे चैनल पे अगर न्यू हो तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ अपना दोस्त लोग को भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए जो है कि आज ये जो ऑन नहीं हो रहा है यानी कि नॉट पावरिंग ऑन प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे अभी दिखाते हैं। तो सबसे पहले जो है कि लैपटॉप को पलटी कर देना होगा। देखिए इसका कीबोर्ड जो है कि पीछे से नहीं, मतलब सामने से नहीं खुलता है, तो इसको बैक पैनल से ही ओपन करना होगा। और इसी साइड में सारे स्क्रू है, तो 1 बाय 1 जितना सारे स्क्रू है सभी को निकाल देते हैं। अगर बैटरी पहले कनेक्ट रहता तो मैंने जो है कि पहले बैटरी को यहाँ पे ओपन करते हैं, बट यहाँ पे बैटरी भी जो है कि अंदर पे है फ्रेंड्स। तो जितना भी स्क्रू लगा हुआ है सारे स्क्रू को 1 बाय 1 करके जो है कि निकाल लेना होगा। कितना आसानी से जो है कि आज हम इस प्रॉब्लम को देखिए बने रहे मेरे चैनल पर सॉल्व करके जो है कि दिखाने वाला है। तो देखिए दोस्तों कितना आसानी से, देखिए सारे स्क्रू ओपन हो गया। और इसको जो है कि अभी एक बार इसको खोल लेते हैं। खोलने के बाद ये जो पाम रेस्ट देख सकते हैं ऊपर में जो कीपैड भी पाम रेस्ट में जो है कि अटैच है। तो इसको कैसे अभी टच करेंगे, देखिए ये जो है आपको ये जो साइड में थोड़ा थोड़ा करके जो है कि गैपिंग करना पड़ेगा स्क्रू खोलने के बाद। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके जो है कि गैपिंग कर रहा है। आराम से करिएगा फ्रेंड, ताकि आपको कोई स्क्रैच ना आए, ठीक है। कोई माइनस वाला इसको ड्राइवर लेके करना होगा ताकि स्क्रैच ना हो और बहुत आसानी से जो है कि खोल पाइएगा। ये खोलने के बाद फ्रेंड्स आप लोग जो है कि अपना लैपटॉप का रैम या एसएसडी या हार्ड डिस्क जो भी हो या बैटरी, आप आराम से इस वीडियो देखने के बाद जो है कि आप लोग रिमूव भी मतलब कर सकते हैं या रिप्लेस भी कर सकते हैं बहुत आसानी से। नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स ये भी बताएंगे जो इसका कीबोर्ड को कैसे रिप्लेस करते हैं आसूस लैपटॉप का, वो भी हम आप लोग को दिखाने वाले। देखिए यहाँ कीबोर्ड जो कि कनेक्ट है और ये जो कनेक्टर है फ्रेंड्स ये टच पैड का होगा। टच पैड इसको भी जो है कि हम लोग अभी निकाल लेते हैं। देखिए डिस्कनेक्ट कर दिया। डिस्कनेक्ट करने के बाद ये जो प्रॉब्लम आपका नॉट पावरिंग ऑन हो रहा था, तो इसका जो है कि फ्रेंड्स कीबोर्ड में जो है कि पावर स्विच है, तो मे भी आपका कीबोर्ड में प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए मेरे पास एक न्यू दूसरा कीबोर्ड था, तो मैंने जो है कि उस कीबोर्ड को यहाँ पे कनेक्ट कर दिए हैं। और कनेक्ट करने के बाद उसमें देख सकते हैं इसमें इस कीबोर्ड में यानी न्यू कीबोर्ड में भी जो है कि पावर का स्विच है। तो पावर का स्विच जो है कि यहाँ पे हम लोग एक बार ऑन करके देखते हैं कि इस कीबोर्ड का जो की पावर स्विच है इससे ऑन हो रहा कि नहीं। तो देख सकते हैं स्क्रीन में तो दिख रहा है लाइट आ चुका है, आसूस लिखा हुआ है, यानी कि जो कीबोर्ड में जो पावर स्विच है उसका प्रॉब्लम के चलते जो है कि आपका लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा था। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो कि आपका ये कीबोर्ड को इस लैपटॉप में चेंज कर देने से आपका प्रॉब्लम जो नॉट पावरिंग ऑन हो रहा था वो प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो देखिए कितना आसानी से जो है कि आप लोग भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई सर्विस सेंटर नहीं है, सामने में कोई सर्विस सेंटर अवेलेबल नहीं है और अर्जेंट है आपको करना है, तो आप जस्ट एक कीपैड को जो है कि ऑनलाइन भी ऑर्डर करके जो है कि आप अपने से भी लगा सकते हैं। इसके लिए बस 2 स्क्रू ड्राइवर चाहिए, एक माइनस वाला और एक स्टार वाला, और आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स देखिए कितना आसानी से ये प्रॉब्लम आपका आज यहाँ पे फिक्स हो जाता। तो फ्रेंड्स कैसे लगा वीडियो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।